नमस्कार मित्रों, आपका स्वागत है हमारे चैनल मालोक पर। यदि आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा आपसे अनुरोध है, हमें कृपया सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम आपको बहुत सारे नए विषयों को बता रहे हैं, बिना ठगे लूटे नंबर दिए। बाकी चैनल नंबर देने के अलावा कुछ नहीं कर रहे हैं। नंबर पे आप फ़ोन करके देखिए, आपको समझ में आ जाएगा कि ये लोग कितनी आपकी सहायता करना चाहते हैं, कितना आपको ठगना लूटना चाहते हैं। यही काम हम नहीं कर रहे हैं। इसके लिए कुछ दर्शकों को हमसे शिकायत दी, तो हम उनसे यही कहना चाहेंगे कि हमने अपना ईमेल दिया है, कृपया हमारे ईमेल पे बात करें, हम आपका हर प्रश्न का उत्तर देंगे। मित्रों, आज मैं आपको अजीर्ण और आम, और जो मैं आपको बताऊंगा लेख वो खांसी में भी गुणकारी है, ये बात अलग है, लेकिन अजीर्ण यानी कि अपच टाइप का जो हो जाता है और आम जिन्हें आती है, उसके लिए एक लाभकारी लेप बता रहा हूँ। सौंठ, हरण, बच, देवदारू और अतीस का अर्क, ये बराबर मात्रा में ले लें सबके अर्क, और रोज 1 चम्मच सुबह शाम इस अर्क का सेवन करें। ये बहुत लाभकारी न केवल अजीर्ण और आम में बल्कि खांसी में। और इसी प्रकार हमारे चैनल देखते रहें, हम आपको आगे भी बताते रहेंगे, बताते रहे थे और बताते रहे हैं। फिर मिलेंगे दोस्तों इसी चैनल वो मालूम पर। नमस्कार।